हेलो गाइस, आप देख रहे हो विश्वजीत पात्रो यूट्यूब चैनल। उम्मीद करते हैं आप अगर न्यू व्यूअर्स हो तो आप सब्सक्राइब कर लिए होंगे। तो गाइस, आप जैसे कि देख पा रहे हो, ये भारत पे का स्मार्ट स्पीकर है। मैं इस स्टोर में गूगल पे ऑनबोर्डिंग करने के लिए आया था और अचानक से मैंने एक स्पीकर को देखा। बट इस स्पीकर में क्या खासियत है और इसका क्या बिल्ड क्वालिटी है, A to Z आपको एक न्यू ब्लॉग में मैं इस डिटेल्स बताने वाला हूँ। आखिर क्यों लोग इनको ले रहा है और क्यों इन्हें पसंद कर रहा है, इनका क्या क्वालिटी है, अच्छा है या बुरा है, या जो भी कुछ क्यों ना हो, बट इनका डिटेल्स मैं आपको बहुत जल्द बताने वाला हूँ। कृपया चैनल में बने रहिए।